हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आज कुछ ट्रैवलिंग के ब्लॉग नहीं आएंगे। आज हम खेतों में घूमने आए हैं और आज कुछ मौसम सुहाना मस्ताना सा है। आपको पीछे सारे खेत में कपास ही दिखाई देगी क्योंकि यहाँ पे बूंद ज़्यादा है, तो यहाँ कुछ और पक होने ही नहीं देते हैं। तो हम क्या करें, हम लाचार है। तो सारे खेत में कपास है। 5 दिन पहले यहाँ पे इतनी बारिश हुई थी कि सारा खेत का पानी और सारी मिट्टी कहीं से कहीं पहुँच गई है। आपको कुछ अंदाज़ा नहीं। तो ये पीछे है ना, ये देखिए इतना पानी आया था कि सारा कपास नष्ट हो गया है। आज कुछ मौसम गर्लफ्रेंड जैसा है यार, पल में चला जाता है, पल में आ जाता है, ऐसा कुछ मौसम है। ये भी मेरे खेत हैं। तो 5 दिन पहले मैंने बोला ना, बारिश बहुत ही आई थी। इसका नज़ारा मैं आपको दिखाता हूँ, कितनी बाढ़ आई थी। तो चलो वहीं पे ले जाता हूँ। तो ये थी बाढ़ का नज़ारा, कितना पानी आया था देखिए पीछे। इतना पानी आया था, देखिए कितना। यहाँ से होके गया था, देखिए यहाँ से होके पूरा वहाँ से निकला था। ये पूरा ढक के गया था। और देखिए खेत की क्या हाल हो गया है, पूरा खलास हो गया है। ऐसा कुछ है, कुछ भी नहीं बचा। और यहाँ से सब मिट्टी वगैरह धो दिया है, कुछ भी नहीं बचा है। मौसम कुछ ऐसा है, थोड़ा सा मिजाज भी है। मुझे वो सामने पहाड़ दिख रहा है ना, वहीं पे जाके नज़ारा दिखना है गांव का, कि कितना अच्छा दिखता है, कितना व्यू आता है। तो मैं सोच रहा हूँ वहाँ पहाड़ पे जाके देखूँ, मेरा दिल ऐसा कर रहा है। तो वहीं पे चलते हैं। चलो कोई बात नहीं, मौसम तो बदलता रहता है, फिर भी हम जाना है तो वहीं जाते हैं। दोस्तों हम वहाँ तक पहुँच गए। आपको पीछे पहाड़ ही पहाड़ दिखाई देंगे, सामने पीछे। तो चलो अब ऊपर चलते हैं। इस तरह का पीछे जंगल है, बहुत ही कुछ आवाज आ रहा है इधर इसे पीछे। क्या है मुझे क्या पता, कुछ तो है। ये आपको भी सुनाई दे, कुछ तो आवाज है। ये खतरा वाला लगता है और बहुत ही थक गया हूँ, सांस भी फूल रही है। इतना चढ़ाई है कि सांस भी फूल, बहुत ही थक गया। पीछे कुछ था लेकिन क्या था नहीं मालूम, कुछ तो था ही। बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, वो इसलिए मुझे भाग के चढ़ना पड़ा है। दोस्तों कितना कठिन काम है, बहुत ही थक गया। दोस्तों ऊपर आने में पूरा 30 मिनट लगा, 30 मिनट, और मैं फाइनली ऊपर पहुंच गया। क्योंकि मुझे देखना था, बोला नहीं जाना, बाद में बताता हूँ। फाइनली ऊपर पहुंच गया। देखिए इस तरह का व्यू है, कुछ व्यू नज़ारा गांव का। देखिए चलो मैं भी नज़ारा का मज़ा लेता हूँ, तब तक आप इस नज़ारे को देखिए।